साला यहाँ हम लोग को भाव नहीं मिल रहा है और ये गरिना वाले न्यू शॉटगन पे शॉटगन लॉन्च किए जा रहा है। हाँ तो नल्ली बात तो सही है, लेकिन हम लोग कर भी क्या सकते हैं। हेलो भाई लोग, नमस्ते। हाँ नमस्ते नमस्ते, बैठो। अरे तुम लोग का तो फिर भी सही है, क्योंकि तुम्हारे साइड में अज्जू भाई, राइस्टा जैसे बड़े बड़े प्लेयर उठाते हैं। हमको तो बहुत ही कम में बंदे उठाते हैं। अरे उठाते तो है, मेरे को तो बना के भूल गया कि कोई गन भी बनाया था। अरे भैया ये राइस्टर कौन है भैया? हमारी तो कभी मुलाकात ही नहीं हुई। अरे क्योंकि वो तुमको कभी देखता ही नहीं है। अरे वो छोटे चुप, तेरे को समझ नहीं आता कि बड़े के बीच में नहीं बोलते? दो नल्ली समझाओ ना अपने बेटे को। हैं ये मेरा बेटा नहीं है, और हाँ ये मेरे पापा नहीं है। हैं ये तेरा बेटा नहीं है?